So I extend a very warm welcome to all of you for this School Synergy Workshop Series, first session in 2022. And our guest today is Deepika Bansal. She is my colleague in Center for Excellence in Teacher Education. She has done her PhD from Delhi University in science education itself. And right now she is working as a research fellow in one of our initiatives, CL4 STEM, in which we are trying to collaboratively develop modules for newly qualified teachers in the country of Bhutan, Tanzania, and Nigeria. Deepika, would you please put on your video and introduce yourself? So the topic, I just wanted to share also that the topic of today's session is gender in science classroom. And we are really looking forward to hear about this, Deepika. Over to you. Thank you, Ruchi. Thank you for introducing me. And I think whatever I want to say about myself, Ruchi has already said it. So what I think most of you have been able to introduce yourself. If anybody would like to tell us, you know, who they are and what was their motivation to come to this session, that will be great. Otherwise, we can just start with what I had planned. Would anybody like to share? Okay, if not, then you can also share on the chat itself. You can share where you are from and what is your motivation? What are you expecting from this session itself? You can share it on chat. And Deepika, we can move ahead to our activities. Yeah. Sure. Okay, so I think first what I would like to do is divide ourselves into three breakout rooms. So basically, we will create three different groups, three different breakout rooms, and each group will have one question. And I would not like to share the questions with everybody. Each group will get its own question and they have to respond to that question. And after 10 minutes, all of us will come together and then we'll get into a discussion about our respective responses. So, jo log yahan pe hain, wo unmute karke apne points bata sakte hain. Aapko kya lagta hai ki ek ideal scientist ke kya visheshtayein ho sakti hain? What could be the characteristics of an ideal scientist? Kamalpreet? Swati Jain, Seema Yadav, Kanika Gupta, aap mein se koi bhi apni baat rakhna chahenge yahan pe? Yes, Deepika, everyone is back. Okay. So everyone is back. Hello. So let's do one thing. Let's have a discussion quickly and note down what the second group wrote about the eight most important characteristics of an ideal man. So can someone from the second group start telling? Yeah, honesty. Okay. Was it about scientist or ideal man? Second group, ideal man, right? Okay. Good sense of humor. Okay. And the third one. Reliable. Okay. Yes. Love and caring towards others. So, which would include humans, other living beings, everybody. Respect. Okay. Respect towards what? Respect towards everyone. I mean, even younger one or the older one, everyone. Okay. Others? Healthy body and healthy mind. Okay. Ma'am, knowledgeable. Okay. Enthusiastic, ma'am. Enthusiastic, okay. Aur kuch bhi aapne socha tha? There was discipline. There was respect. Respect, I've written, right? Yeah. Integrity. Ma'am, discipline. Okay, discipline.
और कुछ भी था? Was there anything else which you think an ideal man should possess? Ma'am, confidence. Okay, confidence. Kindness. Okay. I think now we can move to the next one. So these are some of the characteristics which we think that an ideal man should have. Now let's move to group three. And let's try and understand what they wrote as the 8 important characteristics of ideal woman. So can someone from group 3 tell us? Or anyone from group 3? Whoever. Prashant, bole aap note kar rahe the? Haan ji. She takes responsibility her own action. Please, dobara bolenge aap? Takes her own responsibility. सपोर्टिव इसका क्या मतलब है? वो जो भी काम करती है अपना मैडम बताएं मैं डिफाइन करूं मैम टेक्स रिस्पांसिबिलिटी फॉर हर ओन एक्शन हर ओन एक्शन हर प्रकार की जिम्मेदारियों का निर्वहन करती है अगर वो कामकाजी महिला है तो घर को भी देखती है फैमिली को भी देखती है बच्चों को भी देखती है और अपने ऑफिस को भी देखती है और अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन बखूबी करती है दोहरी दायित्व का निर्वहन करती है अपने ड्यूटीज का जी इंटेलिजेंट एंड करेजियस क्यूरियस इंटेलिजेंट एंड क्यूरियस ओके कंपैशनेट एंड फॉरगिविंग ये एक ही में ही है या अलग अलग जी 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 एक पे ही है ओके टाइम मैनेजमेंट Honesty. Next. Honesty. Okay. She doesn't feel any type of jealousy. Does not feel jealousy. Jeez. Okay. Okay. Positive authentic. Attitude. Positive attitude. Authentic. Authentic. Positive attitude and authentic. Is that the next characteristic or the same thing? Okay, I will write it in the next one. Next. Okay. Or? Supportive. Uh-huh. Anything else? Open to learning. Okay. Reliable. Is this something that you discussed? Or yes, ma'am. Yeah, we have discussed around 16 to 18 points. Okay. Sure. Anything else? Let's keep it at 12 and stop. Encourages, ma'am. Encourages for education, especially educating the women. Yes, thank you. Respect, madam. Respect. सभी के लिए सम्मान सभी के लिए सम्मान की भावना ठीक है हाँ अच्छे पॉइंट्स हैं काफी अच्छे पॉइंट्स हैं ठीक है अच्छा डिस्कशन हुआ मुझे ऐसे लग रहा है दोनों ग्रुप्स में सो लेट्स गो टू ग्रुप नंबर 1 एंड यू कैन टेल अस व्हाट डिड यू थिंक आर इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन आइडियल साइंटिस्ट हेलो आई गो यस Okay. Some of the points that came up was curious. Okay. Should be creative. Uh-huh. Patience should be there. Okay. Should use scientific methods. Scientific methods. Okay. Think logically. To be free of conditioning. To be free of conditioning, meaning? I don't know. Can you please explain, sir? I didn't get your point. Okay, can I move to the next one? Sure, please. Improve communication skills. Should have very good communication skills. Okay.
think critically. Should sense the problem. What is meaning of this? Should sense the problem. Like they should understand like what, like to, be able to detect that problem. Like, or like while observing if there is any issues, maybe. Okay. Anything else? Yeah, that's what I meant. Please, someone from group, if you want to add, please to that. So this was from our last semester. Share his or her work with others, so okay. that if it can, I mean, maybe it will be useful for others. Right. So I think we now have a fairly good list of points. So we have some on ideal man, we have some of ideal woman, and we have some on what an ideal scientist should be like. Let's try and compare the two, all three, and see what happens. You know, Deepika, can you see the chat? I haven't checked. Okay, so. Vani should also be able to understand that there are many ways of thinking logically. A Mani has made this point. I don't see this on the chat. I can see it. It's there to everyone. Okay. So you can, please, you can tell me, because all I see is I made a number of points, but I don't see anything beyond that. So Mani, I hope this is for scientists. Should also be able to understand that there are many ways of thinking logically. Okay. Is that fine? Yeah, okay. So let's do one thing. Let's put them all right next to each other and see if... they can be compared. चलिए जब तक दीपिका अपना पीपीटी को इम्प्रूव कर रही है तब तक हम यही डिस्कस कर लेते हैं कि आपने कुछ ऑब्जर्व किया क्या इसमें एनी ऑब्जर्वेशंस. यस मैम. हाँ बोलिए. हाँ मैं सुन सकती हूँ आपको. वृष भान खांडेकर ये हमारे छत्तीसगढ़ से. मैम हाँ बोलिए. मैम मैंने ये ऑब्जर्व किया है जो मैन वुमेन और साइंटिस्ट तीनों के कैरेक्टरिस्टिक्स काफी हद तक मेल खाते हैं. बट मैंने एक बात नोटिस की है मैम कि जो आर्थिक रूप से मजबूत होना चाहिए मैम इन तीनों ही पॉइंट्स में. मैन को भी वुमेन को भी और साइंटिस्ट को भी मतलब अपने कार्य को अच्छे तरीके से संचालित करने के लिए उसे इकोनॉमिकली स्ट्रांग होना बेहद आवश्यक है. वो आइडल कैसे बनेगा मैन हो या वुमेन हो मैंने किसी ना किसी पॉइंट पे तो डिस्क्वालिफाई हो जाएगा मैम. तो वो साइंटिस्ट भी अपने प्रयोग नहीं कर पाएगा बिना पैसे रुपए के. तो मुझे ऐसा लगता है ये बहुत इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है तीनों के लिए. बाकी चीजें तो सब में मैच हो रही है मैम. सब चीज मैंने हो रहा है. मैं एक पॉइंट यहाँ पे बस इतना कहना चाहूंगी दीपिका जब तक कर रही है कि मुझे लगता है हम ये डिस्कस करना चाह रहे हैं कि क्या सही या गलत है. आपके जो व्यूज हैं मैं मानती हूँ. आपको जो इम्पोर्टेंट लगता है बिल्कुल सही. आपको लगा कि वो पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट है. बट हम ये जानना चाहते हैं कि सभी के अलग अलग इसके बारे में क्या विचार. हाँ तो अगर कोई इस पे टिप्पणी करना चाहे वुड एनीबडी वॉन्ट टू कमेंट. डू यू एग्री कि साइंटिस्ट हो वेदर इट इज अ साइंटिस्ट वेदर इट इज अ मैन and whether it is a woman, they all three of them need to be economically strong to be able to become an ideal person. Do you agree or disagree with this point? Please, you feel like sharing? Yes, ma'am. मैं बोलना चाहूँगी. मैं डॉक्टर उषा शुक्ला छत्तीसगढ़ से ही एमआरएस करपवन एकलव्य वाइस प्रिंसिपल. आर्थिक आज के परिदृश्य के संदर्भ में मैं कहना चाहती हूँ कि वर्तमान को देखते हुए कि हर महिला को आर्थिक रूप से सक्षम होना चाहिए.
नहीं है कि वो क्या कर रही है, ये वो सरकारी नौकरी पे है या जॉब कर रही है, या अपने घरेलू घर से ही कुछ ऐसे बिजनेस कर रही है, या कोई स्व सहायता समूह चला रही है, या किसी भी प्रकार का अपना अर्न कर रही है, उसको करने से उस महिला के अंदर अंदर जो एक आत्मविश्वास का निर्माण होता है, एक कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, वो उसको आगे ले जाने में और पुरुषों के साथ बराबरी से खड़ा करने में और किसी भी क्षेत्र में जाने में, चाहे वो मतलब रिसर्च के क्षेत्र में जाए या विज्ञान के क्षेत्र में जाए, जो चर्चा चल रही है जिस संदर्भ में, उस क्षेत्र में या किसी भी क्षेत्र में जाने में उसको बहुत बहुत बड़ी भूमिका अदा करती है ये चीज। और मैंने अनुभव किया है और मैंने ऐसे सर्वेक्षण में भी देखा है कि ऐसी महिलाओं में आत्मविश्वास से लवरेज होती है और ऐसी महिलाओं को अदर महिलाओं को भी कुछ ना कुछ करने के लिए प्रेरणा देना चाहिए, क्योंकि घर में वो कुछ भी काम कर ले उसका कोई वैल्यू नहीं होता है, कोई मूल्य नहीं होता है, मूल्य आका उतना नहीं जाता है मतलब, लेकिन अपने आप को भी वो आंक नहीं पाती है, वो अपने आप का भी मूल्य आंक नहीं पाती है, लेकिन जब वो कुछ करती है तो उसमें आत्मविश्वास इतना जबरदस्त आता है तो वो अपना वैल्यू समझने लगती है। फुली अप्रिशिएटेड मैम जी, जी दीपिका आप कुछ बोलना चाहेंगे? इंडिपेंडेंट बनना है, मतलब इन अ प्रेजेंट टाइम अगर किसी वुमेन को इंडिपेंडेंट बनना है तो उसे इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। आज मतलब इस टाइम को अगर देखा जाए तो ये वो टाइम नहीं है जब औरतें घर पे बैठ के काम करती थी या वो कर, मतलब आज औरत अगर घर पे भी बैठी है तो वो कुछ ना कुछ कर रही है, चाहे वो घर से ही कोई अर्निंग कर रही है या घर से ही अपना काम कर रही है, तो एंड जब वो इकोनॉमिकली स्ट्रांग होती है तो उसके अंदर एक अलग ही मोटिवेशन होता है, एक अंदर ही उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है वो उसका बढ़ता है। और हम सब भी जो है लाइक राइट नाउ I'm a mother and I'm doing B.Ed. So that कि in future जो है मैं stable हो सकूं, अपने बच्चे को अच्छी education provide कर सकूं, तो I think so that it's very important to for a woman to be economically strong. I believe this. एक और विचार रखना चाहूंगी मैडम, भगवान ना करे किसी के साथ हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि महिलाओं के साथ बहुत दुर्घटना हो जाती है, उनके परिवार की किसी जो मुखिया है, जो प्रमुख है, जो परिवार का आधार होता है, वो उसकी मान लो क्षति हो जाती है, तो अगर ऐसे में महिला आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है तो उसको अपने परिवार को पालने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, बहुत ही परेशानी और कठिनाइयों से गुजरना। लेकिन अगर वृंदा शर्मा भी बोलना चाहती है उनको भी मौका दें एक बार। जरूर मैडम, वृंदा शर्मा जी। मैम ये जो चार्ट प्रेजेंट किया जा रहा है अभी कंपैरिजन का, मुझे ये देखकर एक बहुत स्ट्रॉन्ग सेंस आ रही है स्टीरियोटाइप्स की, जो शायद जाने अनजाने हम सभी के दिमागों में बिल्ट इन हो जाते हैं मीडिया के थ्रू या हमारी अपनी कंडीशनड अपब्रिंगिंग के थ्रू। और बेसिकली मुझे लगता है कि जो साइंटिस्ट वाला ब्लॉक बनाया है ये सबसे महत्वपूर्ण ब्लॉक है, और ये शायद पहले दोनों ब्लॉक से ओवर पावरिंग है, मतलब इररिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर these are the qualities which need to be inculcated in people across, like you know if we see the column for men, good sense of humor or respect towards everyone, this is not something which a person has a control over. If we are expecting ki ek ideal aadmi hone ke liye aapne good sense of humor hona chahiye, to wo ek aisi category nahi hai jiske upar aap shayad consciously kaam kar sake. Yeah, respect towards everyone is again a category which will probably require you know for us to maybe bend our morals or do some diplomatic thinking. So that is what I feel ki kahin na kahin jahan humne men aur women ke liye points note down kiye hain wahan bahut zyada kuch stereotypes hain jo matlab not necessarily negative stereotypes but stereotypes none the same, that is what I feel. बट इसमें ऐसा है मैम, प्रश्न ही ऐसा किया गया था कि भाई एक आदमी को, एक आदर्श आदमी को कैसा होना चाहिए, एक आदर्श महिला को कैसा होना चाहिए, तो उस वे पे हमने वो पॉइंट आउट किया है। बाकी मैडम का भी कहना सही है कि जो स्टीरियोटाइप की सोच है
ऐसा होना चाहिए, ऐसा हम हमारे दिमाग को पहले से ही मिल रहा है, लेकिन ये यूनिवर्सल ट्रूथ है मैम, गुड सेंस ऑफ ह्यूमर तो होना ही चाहिए, चाहे मैन हो, वुमेन हो या कोई भी हो। तो भाई कुछ पॉइंट्स के अकॉर्डिंग तो मैं बोलूंगी कि सही है, मैंने क्या बोलेंगे उसको। थैंक यू कृष्णान मैम। और मैडम हर महिला को शिक्षित होना जरूरी है, ये बहुत बड़ी मतलब सब चीज का आधार है। हाँ जी, सबसे चीज ये है कि सारी चीजों का आधार है शिक्षा। हाँ जी जी, थैंक यू उषा मैडम। अब हम जरा दीपिका से भी सुन ले। दीपिका आप अपने आप कुछ बोलना चाहेंगे? दीपिका या तो पहली बात ये आप लोग सभी ने ठीक बात पकड़ी है, दो बातें यहाँ पे चल रही थी कि इन तीनों जब हम मेन वुमेन और साइंटिस्ट की क्वालिटीज को देखते हैं तो उनमें हम ये देख रहे हैं कि एटलीस्ट मेन और वुमेन में आज के दिन में ज्यादा फर्क नहीं है। yes. हम चीजें एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक आइडियल मैन में होना चाहिए, वही सब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आइडियल वुमेन में भी होनी चाहिए। काफी चीजों को लेके बराबरी है, लेकिन कुछ चीजों को लेके मैं आपका ध्यान इस बात की ओर लेके आना चाहूंगी कि थोड़ी अलग भी है। सो फॉर एग्जाम्पल लेट्स लुक एट टाइम पॉइंट नंबर 4, टाइम मैनेजमेंट इन द केस ऑफ वुमेन, एंड ऑल्सो पॉइंट नंबर 1 वेयर वी आर सेइंग शी टेक्स हर ओन रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर ऑफिस वर्क एंड होम वर्क। सो देर इज अ काइंड ऑफ ड्यूअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज दैट द वुमेन हैज टू बेयर। तो मतलब आज की तारीख में भी जब हम ये मान रहे हैं कि यू नो आदमी और औरत को बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए, उनको बराबरी की शिक्षा मिलनी चाहिए, तो उसमें भी थोड़ी कहीं पे अगर आप पॉइंट नंबर 1 को देखें और पॉइंट नंबर 4 को देखें तो कहीं ना कहीं इसमें भी एक ये हमारी अजम्पशन कह सकते हैं, एक ये हमारी समझ छुपी हुई है कि घर का काम फिर भी औरत को करना ही पड़ेगा, चाहे वो बाहर जाके कुछ भी करे, साइंटिस्ट बन जाए, डॉक्टर बन जाए, प्राइम मिनिस्टर बन जाए, लेकिन थोड़ा बहुत उसको टाइम अपना मैनेज करना आना चाहिए कि घर का काम भी संभाले और बाहर का काम भी वो अपना कर सके। लेकिन अगर हम वही चीज लेफ्ट हैंड साइड कॉलम नंबर 1 में देखें तो ऐसा कहीं कुछ नहीं है कि घर का काम उन्हें देखना है या उन्हें अपना टाइम मैनेज करना आना चाहिए या उन्हें सपोर्टिव होना चाहिए। पॉइंट नंबर 9 अगर हम वुमेन के लिए देखें तो ये सब हमारी कहीं नहीं है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मेन के अंदर ये सब गुण नहीं होते हैं, दैट इज जस्ट नॉट द पॉइंट। इफ यू गो एंड टेक अ लुक एट लाइक द क्वेश्चन दैट वाज गिवन वाज व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन आइडियल मैन, आदर्श पुरुष, आइडियल वुमेन, आदर्श महिला और आदर्श साइंटिस्ट या आदर्श वैज्ञानिक में क्या क्या हमारी विशेषताएं होनी चाहिए। तो उस हिसाब से देखें तो काफी हद तक समानताएं हैं, लेकिन काफी हद तक दोनों में विभिन्नताएं भी हैं। हम ये नहीं कह सकते कि एकदम बराबर हो गए हैं। लाइक पहले हो सकता है आज से 5 साल पहले, 10 साल पहले पॉइंट नंबर 5 जो है कॉलम नंबर 1 में respect towards everyone या love and caring towards others, ये शायद हम आदर्श पुरुष के बारे में ना लिखते, लेकिन काफी चीजें बदल गई हैं। तो एक ये बात है जो मैं आपका ध्यान इस पर लेके आना चाहती हूँ। दूसरा जो मैं आपके सामने पक्ष रखना चाहती हूँ वो ये है कि और आप में से कुछ लोगों ने उसको उठाया भी कि लाइक द qualities or the characteristics that we see for ideal scientist. Pehle, do you think, so let's just take a look at these 11 characteristics that are there for ideal scientist. Do you think they are more common, they have more things in common with the qualities of a woman or qualities of a man? What do you think? आदर्श वैज्ञानिक की जो हमने यहाँ पे तीसरे कॉलम में विशेषताएं लिखी हैं, क्या वो आदर्श पुरुष से ज्यादा नजदीक हैं ये वाला, या आदर्श महिला के ज्यादा नजदीक हैं? अगर हम थोड़े कनेक्शन बनाएं तो लगता है कि ये चीजें लागू होंगी। मैम
दोनों में ही मुझे ऐसा लगता है कि आदर्श पुरुष और आदर्श महिला दोनों में ही ये चीजें लागू होनी चाहिए। जी जी लागू होनी चाहिए, लेकिन जी, सवाल ये है कि किसके ये ज्यादा नजदीक है। अगर हम आदर्श पुरुष की विशेषताएं देखें और आदर्श महिला की विशेषताएं देखें, तो उनको देख के हम क्या कह सकते हैं कि यही चीजें आदर्श वैज्ञानिक में भी होनी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि जो आदर्श साइंटिस्ट वाला कॉलम उसमें बहुत सी बहुत ऑब्जेक्टिव और एकेडमिक क्वालिटीज हैं, मतलब थिंक क्रिटिकली है, साइंटिफिक मेथड्स हैं और लॉजिकल वेज ऑफ थिंकिंग है। एंड आई थिंक अगर ओवरऑल एक हम एक ओवरव्यू देखें तो जो आइडियल मैन की क्वालिटीज हैं उससे ज्यादा मेल खाता है, क्योंकि उसमें भी ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वालिटीज हैं। यस यस, जैसे नॉलेजेबल है या डिसिप्लिन है या इंटेग्रिटी है। एंड इफ वी कंपेयर विद द आइडियल वुमन तो उसमें ज्यादा इमोशनल क्वालिटीज हैं, ऑब्जेक्टिव क्वालिटीज कम है, सब्जेक्टिव थोड़ी ज्यादा है। एक हमारे दिमाग में, मेरे को ऐसा लगता है एक रीजन क्यों ऐसा है इस क्योंकि हमारे मन में एक स्टीरियोटाइप है साइंटिस्ट का, कि साइंटिस्ट कैसा व्यक्ति होता है, बहुत ऑब्जेक्टिव, बहुत टेक्निकल, बहुत टू द पॉइंट, बहुत एकेडेमिक, बहुत नॉलेजेबल। एंड मे बी हम लेडीज से या विमेन से वो सारी क्वालिटीज डायरेक्टली कनेक्ट नहीं करते हैं। नो नो, बट आई फील देर आर स्टिल सम पॉइंट्स दैट कैन बी सीन मोर इन द लिस्ट फॉर विमेन, थिंग्स लाइक बीइंग पेशेंट, पॉइंट नंबर 3, शेयर वर्क विद अदर्स, विच इज यू नो सिमिलर टू पॉइंट नंबर 12 फॉर आइडियल विमेन, एनकरेजेस अदर्स, यू नो सो and good communication skills. I don't think an ideal woman would be without communication skills. I think dono ka hi matlab subjective skills and communication and interactive skills to definitely hai hi, dono ka samanvay hai magar yes, ma'am, mila juda hai dono ka. Somebody, okay. So दोनों का ही, महिला एवं पुरुष दोनों का ही मिला जुला इसमें है मैडम, थर्ड कॉलम में बहुत सारी चीजें महिलाओं में भी पाई जाती है, क्रिएटिव, पेशेंस, ये सारी चीजें महिलाओं में काफी अच्छी रहती हैं, गुड कम्युनिकेशन, शेयर वर्क विद अदर्स, गुड कम्युनिकेशन स्किल, थिंकिंग लॉजिकली, ये सारी चीजें एक महिला, आदर्श महिला में तो रहती ही है। यस, ठीक है ठीक है, ये मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा है कि हम महिलाएं ही बोल रही हैं कि महिलाओं के अंदर ये सब होता है, लेकिन हमें सुनना चाहिए कि पुरुष भी क्या सोचते हैं इसके बारे में। डोंट यू थिंक इट्स अ वेरी रेयर केस कि अगर किसी, जिसे इसमें महिला वाले में 6.8 डजन फील जेलसी, दैट्स अ रेयर केस, इट्स अ वेरी रेयर केस, गड़बड़ है मैडम, आउट ऑफ 100 देयर विल बी आई थिंक वन वुमन और महिलाओं की जेलसी दिख जाती, पुरुषों की दिखती नहीं है। ये बिल्कुल सही, शत्रुता में बदल जाती, महिलाएं तुरंत ओपन कर देती। अच्छा, एक मिनट होल्ड करिए प्लीज, दीपिका कुछ बोलना चाह रही है। हाँ या सी, बिल्कुल आप लोग सही कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मैं मुद्दा औरत वर्सेस महिला का नहीं है, तो सिर्फ इतना सवाल सिर्फ इतना था, लाइक बिफोर आई एक्चुअली गो ऑन, वृंदा शर्मा रेज्ड हर हैंड, डू यू वांट टू से समथिंग वृंदा? नहीं, उनका पहले से ही रेज था दीपिका। हाँ, यस मैम, आई फॉरगॉटन टू लोअर इट डाउन। हाँ, ओके ओके, गो अहेड दीपिका, अच्छा कंटिन्यू। या सो सी, टू पॉइंट्स व्हिच आई वांट टू एम्फसाइज ओवर हियर, और जो दोनों पॉइंट्स इस डिस्कशन में बहुत ही अच्छे तरीके से आए हैं। द फर्स्ट पॉइंट वाज, व्हिच आई थिंक मिस स्वाति सेड, कि ओवरऑल इफ वी थिंक, यू नो, इफ वी लुक एट द लिस्ट ऑफ क्वालिटीज फॉर एन आइडियल साइंटिस्ट, मतलब एक ओवरव्यू ऊपर से अगर हम देखेंगे, ब्रॉड तरीके से देखेंगे, तो काफी वो हमारे
एक आइडियल पुरुष या आइडियल मैन की क्वालिटी से बहुत मेल खाती है. मतलब कितने लोगों को लगता है कि यू नो जो हम कहते हैं कि साइंटिस्ट शुड थिंक लॉजिकली, और महिलाओं के लिए सोचा जाता है कि वो बहुत ही इमोशनल है. मतलब वो लॉजिकली सोचते नहीं है, हर चीज को इमोशन से जोड़ते हैं. मैम आज का समय ऐसा नहीं है. गांव की महिलाएं, मैंने घर में रहने वाली की बात मैं नहीं कहूंगी, बट पढ़ी लिखी लोग, पढ़ी लिखी जो महिलाएं होती हैं वो लॉजिकली सोचती है मैम. जी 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 बिल्कुल बिल्कुल चुका है मैडम. गांव की महिलाएं, मैं कहूंगी कि कहीं का भी कहिए, महिलाएं लॉजिकली सोचना एक ह्यूमन की क्वालिटी है. और चाहे पुरुष हो या औरत, चाहे वो गांव की हो या शहर की, पढ़ी लिखी हो या ना पढ़ी लिखी हो, सभी लोग लॉजिकली सोच सकते हैं. हाँ, पढ़े शिक्षित होने के कारण कुछ टूल्स और आपको मिल जाते हैं, कुछ और चीजें मिल जाती हैं. तो हम अभी चर्चा को थोड़ा आगे और बढ़ाते हैं. दीपिका से जरा सुनते हैं दीपिका क्या बोल रही. दीपिका. या बिल्कुल, आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है कि महिलाएं नहीं सोचती है, लेकिन ये एक जिसे कहते हैं ना एक्सपेक्टेशन का सवाल है. तो पहली बात ये है कि कुछ चीजें हम ऐसा देख सकते हैं कि आदर्श पुरुष और आदर्श साइंटिस्ट में बहुत मेल खाती हैं, और लेकिन काफी बहुत ऐसी चीजें हैं जो आदर्श महिला और आदर्श वैज्ञानिक दोनों में मेल खाती हैं. लेकिन सवाल अब ये उठता है सबसे बड़ा, यू नो आई थिंक मिस अनुभव प्रसाद रेज दिस थिंग दैट देयर आर अ लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज between the qualities of an ideal woman and ideal scientist. But then if there are so many similarities, why do we still see that how many Nobel laureates or female scientists do you know of? So kya aap hame kuch naam bata sakte hain? Fir se bolenge ma'am prashna. Aap kuch mahila scientist, mahila vaigyaniko ka naam बताएं जरा. मैरी क्यूरी. मैडम मैडम क्यूरी मैडम रेडियम की आविष्कार करता. जी जी. और मैम रोजेलिन फ्रैंकलिन. ओके ओके गुड. और बताइए कोई भारतीय. कोई भारतीय अचानक से इंडियन वुमन साइंटिस्ट का नाम आपको पता है? डॉक्टर आसिमा चटर्जी. जी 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 बिल्कुल. एसी थॉमस. सॉरी कैन यू कम अगेन. एसी थॉमस. एसी थॉमस. आई एम नॉट अवेयर ऑफ हर. कैन यू टेल अस अ बिट मोर अबाउट हर प्लीज. इसरो की साइंटिस्ट थी शायद. अच्छा अच्छा दैट्स गुड. थैंक यू थैंक यू. ठीक है. सो लेट्स टॉक अबाउट कोई और आप मेल साइंटिस्ट के नाम बताइए जरा थोड़े. पुरुष वैज्ञानिकों के नाम. ग्राहम बेल मैडम. जी ग्राहम बेल. और बोलिए वैज्ञानिकों के नाम. जहांगीर भाभा. होमी भाभा. अब्दुल कलाम. एपीजे अब्दुल कलाम. एपीजे अब्दुल कलाम. और मेघनाथ साहा. मेघनाथ साहा. आइंस्टाइन. राम नाम. राम रामानुजम. रामनाथ रामानुजम. रामानुजम. हरगोविंद खुराना. हरगोविंद खुराना. सो ग्रेट. So, अभी आपने क्या देखा कि जब हमने मेल साइंटिस्ट का नाम आपसे मतलब आपसे पूछा तो हमारे दिमाग में बहुत सारे नाम आ जाते हैं. स्टीफन हॉकिंग फॉर एग्जांपल, न्यूटन आइंस्टाइन, सीवी रमन एंड ऑल ऑफ दैट. कम से कम हम लोगों ने 8-9 नाम एकदम बहुत ही फटाफट गिना दिए, और उसमें 8-9 ये सारे सिर्फ पश्चिमी सभ्यता के नहीं थे. दीज वर नॉट यूरोपियंस और अमेरिकन्स. अ लॉट ऑफ देम वर इंडियंस आल्सो. फॉर एग्जांपल सीवी रमन एंड मैथमेटिशियन रामानुजन, हरगोविंद खुराना एटसेट्रा एटसेट्रा. बट देन वी वर डिस्कसिंग अबाउट फीमेल साइंटिस्ट्स. वी हार्डली हैड 2-3 नेम्स. सबके नाम सबकी जुबान पे पहला नाम था मैडम क्यूरी. फिर उसके बाद somebody said Rosalind Franklin.
Then another person took the name of an Indian scientist, Indian female scientist, who is Ashima Chatterjee, and Vishi Thomas, if I'm not mistaken, who is working at ISRO, who is or was working at ISRO. So सवाल ये है कि ऐसा क्यों हो रहा है? हमें कुछ महिलाओं के नाम साइंटिस्ट के नाम नहीं पता है, लेकिन मेल साइंटिस्ट के नाम हमें बहुत ज्यादा पता है. मैडम जी, समय और वातावरण के अनुकूल जो है, निश्चित तौर पे महिलाएं जो हैं बाद में इस क्षेत्र में प्रवेश की हैं, और आज के संदर्भ में भी धीरे धीरे ये इस ओर बढ़ रही हैं. जबकि पहले हम पहले के समय पर दृष्टिपात करते हैं तो एक पुरुष ही इस क्षेत्र में मतलब अधिकतर कार्य करते रहे हैं, खोज के दृष्टिकोण से, अन्वेषण के दृष्टिकोण से. लेकिन धीरे धीरे शिक्षा का जैसे प्रसार हुआ है और महिलाओं में जो है शिक्षा के प्रसार के साथ साथ और रिसर्च के प्रति जागरूकता के साथ साथ ये जो सारी चीजें हैं जो हमें देखने को मिल रही हैं, और आगे शायद ऐसा भी हो सकता है कि पुरुष पीछे हो जाए और महिलाएं आगे हो जाए. जी जी, ऐसा बिल्कुल हो सकता है. लेकिन सवाल ये है कि अभी क्या हो रहा है, और क्योंकि हम यहाँ स्कूल सिनर्जी की बात कर रहे हैं जी, तो हमारा लाइक फोकस ये भी है कि हमारे टेक्स्ट बुक्स या हमारा जो साइंस एजुकेशन का सिस्टम है, क्या वो भी हमें सिखा रहा है कि महिलाएं इस क्षेत्र में आगे थी या नहीं थी, या महिलाओं के कॉन्ट्रीब्यूशंस थे या नहीं थे. सो दैट इज समथिंग. जी जी जी, सो उस चीज को सिखा रहा है मैडम जी. कैसे आप बता सकती हैं मैडम, कोई और अगर बोलना चाहे तो. अभी जैसे कि एनएपी 2020 में तो सारी चीजें इनोवेशंस पे ही बात कर रहे हैं, ये स्किल डेवलपमेंट पे और कौशल पे ही बात कर रहे हैं. इंटरेस्ट की बात है मैडम, पहले ये कहा जाता था देखिए जेंडर संवेदनशीलता का जमाना है, पहले अभी समय जेंडर संवेदनशीलता की. पहले लड़कियों को अगर लड़की विज्ञान लेना भी चाहती थी तो बोलते थे कि नहीं आप आर्ट पढ़िए, आप लड़की है इसलिए. लेकिन आज ऐसा नहीं है, अपने रुचि के अनुसार विषय को चुनने की स्वतंत्रता हर लड़के और लड़कियों को है, और माता पिता भी अभिभावक जो है इस चीज को बहुत अच्छी तरह से समझ रहे हैं और उनको स्वतंत्रता प्रदान हो रही है, और उस दिशा से उस गति से वो आगे बढ़ रही है. पहले इंजीनियरिंग और चिकित्सा क्षेत्र में महिलाएं कितनी कम जाती थी, और आज देखे कि महिलाएं या लड़कियां आगे हैं इन सब क्षेत्रों में. तो इन सब का प्रभाव निश्चित तौर पर पड़ रहा है मैडम, और रिसर्च की ओर लड़कियां बढ़ रही हैं. पहले शिक्षा मैंने महिलाओं के शिक्षा के प्रति वो मैंने अवेयर नहीं था, कम था, इसलिए भी ऐसा है कि मैंने वैज्ञानिक क्षेत्र में उनका रुझान कम था. रुझान था मैडम, लेकिन वो जो बोलिए जो भी वातावरण है या दृष्टिकोण है समाज का जो है वो आज परिवर्तनशील है, संस्कृति में भी परिवर्तनशील है महिला शिक्षा को लेकर, और उन्हें पूरा मौका दिया जा रहा है. तो निश्चित रूप से जो है कि ये रेशियो जो बढ़ेगा, अभी बढ़ ही रहा है, और अभी आप 10-15 साल में देखिए कि ये रेशियो बढ़ेगा, ये मेरा आत्मविश्वास है. थैंक यू उषा मैम. अभी थोड़ा हम बाकी लोगों से भी सुन लें. दीपिका. आपने जो बात कही बिल्कुल सही कही, आगे अगर परिवर्तन होता है और काफी महिलाएं इस क्षेत्र में आती हैं तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन हम यहाँ पर ये देखना, दो चीजों पे हम फोकस करना चाह रहे हैं. पहली बात ये है कि हमारा जो टेक्स्ट बुक्स है, हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है, वो किस तरीके से ऐसी छवि यू नो मतलब देता है स्टूडेंट्स को कि विज्ञान में ऐसे है ही नहीं, मतलब महिलाओं का कंट्रीब्यूशन है नहीं. ये किस तरीके से हमारे टेक्स्ट बुक्स में या हमारे साइंस एजुकेशन में ये नजर में आता है. पहली बात इसके लिए मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगी. तो दिखाने का शायद समय नहीं है, लेकिन अगर आप कहेंगे तो फिर दिखाया भी जा सकता है. लेकिन पहली बात यह है कि सपोज क्लास 11th का जो केमिस्ट्री, फॉर एग्जाम्पल इन क्लास 11th टेक्स्ट बुक ऑन केमिस्ट्री देर इज अ चैप्टर ऑन स्ट्रक्चर ऑफ एटम, एंड इफ यू सी दिस चैप्टर डिस्कसेस ऑल ऑफ, सो इट हैज दी स्मॉल बॉक्सेस
where at least six scientists and their contributions have been discussed. Now, the first box here is Max Planck. So it starts with the contribution of Max Planck. Then it comes to Albert Einstein. Okay, now it talks about Niels Bohr. Then it will talk about Louis de Broglie, Werner Heisenberg, so on and so forth, Erwin Schrödinger. So in one chapter, there are six male scientists which have been discussed. ठीक है, ये हो गई एक बात. Now दूसरी बात ये है कि आप सभी लोगों से जब मैंने पूछा था कि एक female scientist का नाम बताइए, तो उस पहला नाम क्या आया था सबके मन में? मैडम क्यूरी. मैडम क्यूरी. मैडम क्यूरी ने क्या इन्वेंट किया था? रेडियम की रेडियम खोज. रेडियम पोलोनियम. रेडियम रेडियो एक्टिव मटेरियल था ये. जी जी, रेडियम का आविष्कार किया था. जी, रेडियम का आविष्कार किया था ना. और पोलोनियम, टू एलिमेंट्स. एग्जैक्टली, रेडियम एंड पोलोनियम, दीस वर द टू एलिमेंट्स दैट दे हैड, दैट मैडम क्यूरी हैड डिस्कवर्ड. सो पोलोनियम जो है, दैट इज अ पी ब्लॉक एलिमेंट इन केमिस्ट्री. दोज ऑफ यू हु वुड हैव स्टडीड केमिस्ट्री, दे वुड नो दैट पोलोनियम इज अ पी ब्लॉक एलिमेंट. इट कम्स इन ग्रुप सिक्स. सो वी वुड एक्सपेक्ट कि इतनी बड़ी जो फीमेल साइंटिस्ट थी, उनका नाम कम से कम पी ब्लॉक में, जब हम ग्रुप सिक्स एलिमेंट, सॉरी ग्रुप 16 एलिमेंट्स की बात करते हैं, वहां होना चाहिए ना. यस यस यस, राइट. बट दिस इज अ चैप्टर व्हिच डिस्कसेस पी ब्लॉक एलिमेंट्स, बट हर नेम इज नॉट देयर. Yes, हमारी पार्ट. Yes. See, if you can see, there are these group 16 elements. I can expand. Oxygen, sulfur, selenium, tellurium, polonium, and livermorium. So polonium is one element which they have mentioned, but is पूरी किताब में या इस पूरे chapter में nowhere are they discussing the contribution of Madame Curie in discovery of this. Polonium is one thing. Maybe, you know, polonium is not that famous. So perhaps when, you know, discussing radium, they could mention about Madame Curie. But here we are looking at S block elements, the chapter which isko is zoom pe ja sakte plus plus, but jo ha isko dabao. Yes, exactly. Yeah, I wanted to have one page on one screen, but I understand it's difficult to read. So again, radium is present in S block in the periodic table. Basically, it's a group 2 element. It means that it's it acts like a metal. So let's look at the discussion on group 2. So this is group 1 discussion, sodium, potassium. See, this is a discussion here. On page number 309, the discussion on alkaline earth metals starts. Alkaline earth metals are group 2 elements, and which is where you will see radium. Here they have not mentioned the list of which are the compounds which are there. Here in this table you can see. So, atomic and physical properties of alkaline earth metals: beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. Radium was invented or discovered by Madame Curie, but again, in this entire chapter, we do not see any mention of Madame Curie, who was such a big scientist. She was one of the very few scientists who won two Nobel Prizes. She won a Nobel Prize in physics, and she won a Nobel Prize in chemistry. But despite that, there is absolutely no mention of Madame Curie in our science textbooks. But in one chapter alone, all the scientists who contributed to the development of our knowledge on atomic structure, we find that there is a box which is dedicated to them. So what I want to highlight here is there are two major points. First of all, even in the chapter in atomic structure, you know, when we saw all those scientists, there is a lack of acknowledgement of women's contribution. So shayad aap logo ne ek scientist hai, thi Lise Meitner. Wo ek Austrian scientist thi, aur unhone nuclear chemistry ke upar bahut unhone research kiya tha. Matlab nuclear fission ki jo hamari aaj samajh hai, wo unki badolat hi hai.
लेकिन कहीं भी उस चैप्टर में या किसी भी पूरे टेक्स्ट बुक में wherever they are discussing about nuclear fission, we do not find a mention of Lise Meitner. And so one thing is ki scientists, jo women scientists thi, unka contribution hi nahi samjha jata tha. Textbook mein to lao, lana bahut dur ki baat hai. Aur dusri baat, even when we acknowledge, jab hum ye mante hain ki koi ek discovery ya koi ek invention ek female scientist ne ki thi, to bhi usko hum science textbooks mein nahi paate hain. तो जो बच्चे ये टेक्स्ट बुक्स पढ़ के आगे पढ़ाई करेंगे, आगे साइंटिस्ट बनने के सपने देंगे, उनको किस तरीके की छवि उनके माइंड में बनेगी कि हम तो सिर्फ मोस्टली यू नो मेल साइंटिस्ट के बारे में देख रहे हैं, उन्होंने ही बड़ी बड़ी आविष्कार किए हैं, बड़ी बड़ी खोजें की हैं, लेकिन फीमेल साइंटिस्ट का कहीं नाम ही नहीं है. सो दैट इज वन वे इन विच आर एजुकेशन सिस्टम क्रिएट्स, इन विच द टेक्स्ट बुक्स दैट वी यूज क्रिएट्स दिस एक्सपेक्टेशन that you know science is not meant for women. ये एक बात. और दूसरी एक और बात जो मैं you know उषा जी ने ये बात कही थी कि समय बदल रहा है, हमारे आस पास के जो आजकल के जो you know माता पिता हैं वो अपनी बच्चियों को नहीं रोक रहे हैं, वो कुछ भी सब्जेक्ट चाहे वो पढ़ सकती है, लेकिन मुद्दा यहाँ पे इंटरेस्ट का नहीं है. मुद्दा ये भी है, ठीक है पहले ये था कि माता पिता अलाउ नहीं करते थे बच्चे को घर से बाहर जाने के लिए और जो वो चाहे सब्जेक्ट पढ़ने के लिए, लेकिन मैं आपसे आपके साथ अब एक डेटा शेयर करती हूँ और फिर हमें थोड़ा ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि इवन इफ यस सो इवन इफ गर्ल्स एंड अप स्टडिंग साइंस, यू नो वो स्कूल में साइंस पढ़ती हैं, वो कॉलेज में जाके साइंस पढ़ती हैं, बैचलर्स मास्टर्स वो साइंस पढ़ती हैं, लेकिन अगर आप इस टेबल को देखिए, जैसे जैसे उनका साइंस आप मास्टर्स और बैचलर्स प्रोग्राम में देखेंगे, ये डेटा बेसिकली एक इंडिया के बहुत ही एलीट इंस्टीट्यूशन का डेटा है और उनके वेबसाइट पे जो नाम दिए गए थे उनके हिसाब से मैंने एक रफ टेबल ये तैयार किया है. इट्स नॉट 100% एक्यूरेट but based on the knowledge of you know which names are male which names are female I have created this table to put my point across to you. So basically what you see is, and I completely agree with Dr. Usha and others ki we do see a lot of equality, there is an increased awareness. Aajkal mata pita aur samaj mein bahut hi adhik ye jankari hai ki ladkiyon ko jo subject wo padhna chahti hain wo padhne dena chahiye और उनको जो इंटरेस्ट में है वो जो उनका इंटरेस्ट है वो उन्हें करना चाहिए. तो हम देखेंगे कि मास्टर्स और बैचलर्स में ज्यादा डिफरेंस नहीं है. मतलब मास्टर्स में अगर और बैचलर्स मिलाकर अगर 134 स्टूडेंट्स हैं मेन, तो वेमेन आर 100, बेसिकली लाइक 42% ऑफ अंटिल मास्टर्स वेमेन आर प्रेजेंट. नाउ लेट्स लुक एट PhD. मतलब साइंटिस्ट बनने के लिए आपको ये सब चीजें बेसिकली करनी पड़ेंगी. So you have to do a bachelor's, you have to do a master's, then you will have to do a PhD. Let's see in this elite institution, how many women are doing PhD? The number is almost 18%. Now let's look at postdocs. Here the number slightly increases and we can go into details how and why it increases. So you see postdoc is a small term, short term position, like, you know, 2 years, maximum 3 years. Beyond that, nobody does postdocs. So these, and it has been found by research that most of women scientists, they are present in these short-term, you know, adjunct, jo non-permanent positions hai, wahan pe wo women scientists kaafi paayi jaati hai. Matlab technically PhD karke aap scientist kehlaye ja sakte ho, lekin jab tak aapko kahin kaam karne ka mauka nahi milega, aapko permanent kisi research institute mein position nahi milegi, आप कैसे साइंटिस्ट का काम कर पाएंगे. तो क्योंकि पोस्टडॉक, और आप ये देखें कि PhD पोस्टडॉक इज आल्सो द एज जहाँ पे ज्यादातर लड़के लड़कियों की शादी हो जाती है. मतलब अगर 22 साल से लेके 35 इयर्स तक, यू नो दिस इज द एज व्हेन मोस्ट पीपल आर डूइंग देयर PhD एंड पोस्टडॉक्स, एंड सून आफ्टर द PhD इज फिनिश्ड और ड्यूरिंग द PhD देयर इज अ लॉट ऑफ प्रेशर ऑन विमेन एंड गर्ल्स टू गेट मैरिड, you know, to start a family. So we see a lot of attrition happening here. And
So part of this is that the woman also has to move along with the husband. So assume करें कि अगर husband का कहीं तबादला हो गया है तो woman को वहां जाना पड़ेगा और उसने साइंस की पीएचडी करी है तो बेस्ट जॉब उसको कहीं ना कहीं पोस्ट डॉक टाइप की ही मिल सकती है अगर परमानेंट जॉब उसको नहीं मिल रही है इससे सॉरी इससे ऊपर चलें तो हम देखते हैं फैकल्टी लेवल पे जिसमें असिस्टेंट प्रोफेसर एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर फुल प्रोफेसर को मिला के पूरे इंस्टीट्यूट में सिर्फ 18% महिलाएं मौजूद हैं और उससे ऊपर अगर हम डिसीजन मेकिंग लेवल्स पे जाएं जो जैसे इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर होते हैं या प्रिंसिपल होते हैं या डीन्स होते हैं उसमें सिर्फ 15% महिलाएं उपस्थित हैं तो समय बिल्कुल बदल रहा है और ये हम इस टेबल में भी देख सकते हैं कि मास्टर्स और बैचलर्स में जो महिलाओं और पुरुषों की संख्या है वो ऑलमोस्ट बराबर है लेकिन मुद्दा ये है कि ऊपर जाते जाते ऐसा क्या होता है कि महिलाएं डिसीजन मेकिंग लेवल्स पे नहीं पहुंच पाती है तो उसके संदर्भ में हम क्या कर सकते हैं वो हमें आपस में मिलके सोचना होगा सो दैट इज वन थिंग द नेक्स्ट थिंग इज सिमिलरली वी कैन सी यू नो सो ये अभी हमने देखा कि समय बदल रहा है लेकिन लड़कियों का इंटरेस्ट है साइंस में और वो साइंस ले भी रही है लेकिन जो इंटरेस्टिंग मुद्दा हमारे लिए ये बन जाता है कि ऊपर पहुंचते पहुंचते जब साइंटिस्ट बनने का एक्चुअली समय आता है तो काफी लड़कियां पीछे क्यों रह जाती हैं व्हाई दिस अट्रिशन कीप्स ऑन हैपनिंग एज वुमेन गो अप एंड अप द एकेडमिक एंड प्रोफेशनल लैडर दैट इज समथिंग दैट वी नीड टू थिंक अबाउट एंड दैट इज समथिंग वी नीड टू कनेक्ट विद आवर एजुकेशन ऑल्सो सो इफ आई कंबाइन ऑल द थिंग्स जो अभी हमने दो तीन एक्टिविटीज करी उसके बेसिस पे एक दो चीज हम जो बोल सकते हैं वो ये है कि पहली हमारी एक्सपेक्टेशंस यू नो वी एज टीचर्स वी नीड टू स्टार्ट एक्सपेक्टिंग डिफरेंट वी नीड टू स्टार्ट हैविंग सिमिलर एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम बॉयज एंड गर्ल्स सो इफ एज अ टीचर आई एक्सपेक्ट कि लड़की ठीक है उसको साइंस में इंटरेस्ट है शी कैन डू साइंस बट शी ऑल्सो नीड्स टू टेक केयर ऑफ वॉट इज हैपनिंग इन द हाउस फ्रंट शी ऑल्सो नीड्स टू लर्न टू डू हाउस होल्ड थिंग्स then those expectations are becoming a reality of the student. You know, we will not be able to do justice to the interests of those students. So we need to understand that our ideas, our beliefs, they form an important part of the education system, of the school system, in which the students grow up and then they choose their careers later. Second thing is, even the educational material that we are using, you know, the textbooks, etc. अभी हमने देखा कि वो किस टाइप के images portray कर रहे हैं वहां पे male scientists के बारे में तो लिखा है लेकिन जो एक female scientist जिसको जिसके बारे में सबको पता है absolutely no mention of her. और Indian scientists और Indian female scientists की तो अब बात भूल ही जाइए तो उसके लिए सो ये समझ बनानी सबसे पहले जरूरी है चीजें बदल रही हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन जब तक हम प्रेजेंट कंडीशंस के लिए क्रिटिकल नहीं हो जाते तो चीजों का बदलना भी इतना जितना हम चाहते हैं चीजें बदले उतनी तेजी से नहीं बदलेंगी सो दैट इज वन थिंग नाउ अब सवाल ये है कि हाउ एज टीचर्स वी कैन चेंज आवर ओन प्रैक्टिस इनसाइड द क्लासरूम यू नो सो उसके लिए मैं दो चार छोटे छोटे सजेशंस दूंगी पहला सो आई कैन शेयर अ लिंक विद यू विच which has a lot of resources, which has a lot of suggestions, and you can take a look at that. Now, the first thing that you can do is, just give me a second. So for example, you as teachers, you know what is the reality, but a lot of parents, they don't think that, you know, a girl should take up science or engineering. Bahut paisa kharch hota hai engineering karne ke liye. Like if you send your children either to a government college or to a private college, parents may think that, you know, why should they spend so much money? So as a teacher, your role becomes very important. You know, you don't realize the power you have. And if you promote that student, you know, if you talk to their parents and tell them, no, the student is very good and she should continue in science, that is going to create a lot of impact. And that can contribute to increasing the number of women in sciences or engineering, etc. The second thing that you can do is, रिसर्च से हमें पता चलता है कि क्लासरूम में
काफी समय टीचर बॉयज के साथ इंटरेक्शन में बिता देते हैं. सो चाहे वो बिहेवियरल इश्यूज हो, यू नो लड़के शैतानी कर रहे हैं, या टीचर जब सवाल पूछती है तो उसका आंसर लड़के ज्यादा दे रहे हैं, या कोई सवाल जो पूछ रहे हैं वो लड़के ज्यादा दे रहे हैं. सो मोस्ट ऑफ द क्लासरूम टाइम दैट अ टीचर स्पेंड्स इंटरैक्टिंग विद द स्टूडेंट्स इज टेकन अवे बाय इंटरैक्शन विद बॉयज, ईदर इट इज पॉजिटिव और नेगेटिव. सो एज टीचर्स यू शुड मेक इट अ प्रायोरिटी that you are actually spending more time with female students. You know, you can ask, let's say agar 5 bachcho ne haath khada kiya hai answer dene ke liye, so you can choose the one who is a female instead of a male. You can address more questions towards girls so that they also feel included in the science classroom. This is not to say that girls don't do science well. That is not what I'm trying to say, but that acknowledgement from teachers, you know, girls are mostly, you know, board toppers, etc. We see that girls are doing very well in science. But that interaction or that acknowledgement from the teacher also means a lot to create that confidence that, yes, I can also do science. And my teachers and other people also recognize that I can do this very well. The third thing that can be done is, for example, you can, you know, अभी जैसे ये डिस्कशन हमने की, यू कैन हैव सिमिलर डिस्कशंस इन योर क्लासरूम. यू कैन इनवाइट फीमेल साइंटिस्ट्स टू द स्कूल, टू द क्लासरूम, एंड मेक यू नो स्टूडेंट्स लर्न एंड गिव दिस इमेज कि साइंटिस्ट सिर्फ मेन ही नहीं होते, विमेन भी हो सकती है. सो दैट इज वेयर आई एंड. एंड जस्ट अ स्मॉल जोक, बेसिकली इट्स इन इंग्लिश, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप उसको अप्रिशिएट कर पाएंगे. तो जो कैसा है कि अ साइंटिस्ट, एन इंजीनियर एंड अ मैथमेटिशियन, दे आर इन अ ट्रेन एंड दे स्टार्ट गोइंग टू द हिमालयस. ओके, तो जैसे जैसे वो नॉर्थ में जाते हैं, सो दे सी आउट ऑफ द ट्रेन विंडो, दे सी अ ब्लैक कलर्ड शीप. And when they see a black colored sheep, the engineer says, hey, look, there is a black sheep. So he says, Himalayan sheep, all Himalayan sheep are black. To this, the physicist says, what we have is that at least some Himalayan sheep could be black. We don't have the data for all the, Himalayan sheep. So we cannot generalize that. But then the mathematician gets very irritated. He's like, no. All of you are saying rubbish. We know that at least in the whole of Himalaya, there is one farm in which there is at least one sheep, jiska one side is black. We do not see the other side of the sheep to say that the whole sheep is black. So now the question to me is, I see Ruchi smiling. So I hope the other people have also got the joke. तो एक आपसे एक आखिरी रिक्वेस्ट है, इन द चैट प्लीज राइट हाउ मेनी ऑफ यू इमेजिन द मैथमेटिशियन, द साइंटिस्ट एंड द इंजीनियर टू बी मेन. आपने जब ये इमेजिन किया तो कितने लोगों ने मैथमेटिशियन, साइंटिस्ट और इंजीनियर को पुरुष इमेजिन किया और कितने लोगों ने उनको पुरुष इमेजिन नहीं किया? कोई अगर बोलना चाहता है तो आप बोल भी सकते हैं. मैडम, अभी भी धारणा दिमाग में पुरुषों की ही बनी हुई है, सीधी सी बात है. अधिकतर लोगों के वो उस चीज को सबसे पहले तो निकालना होगा मैडम. समाज में परिवर्तन, दूसरी चीज पाठ्यक्रम में परिवर्तन जी, ये बहुत जरूरी है. पाठ्यक्रम, पाठ्यचर्या में परिवर्तन, समाज में परिवर्तन. क्योंकि आपने बिल्कुल सही कहा, आपने इमेजिन करने के लिए कहा. हम महिलाओं की बात जरूर कर रहे हैं, लेकिन हम इमेजिन कर रहे थे तो वहां पर पुरुष को ही पा रहे थे. जी जी जी, इसीलिए ये एकदम कटु सत्य है. ये कटु सत्य है मैडम. हम भी यहाँ पर बैठ के आपकी बात को सुन रहे थे और हम परिकल्पना कर रहे थे, इमेजिन कर रहे थे. हम डिस्कशन में पुरुष को ही पा रहे थे क्योंकि हमारा पाठ्यक्रम ही वैसा था. जी, इसमें हमारा दोष बहुत कुछ नहीं है. जब हम पढ़ रहे थे उस समय हमारा पाठ्यक्रम ही वैसा था. अभी थोड़ा बहुत अंतर आ गया होगा, लेकिन उतना अंतर नहीं आया जैसे
आज डिस्कस कर रही थी कि होना चाहिए, वो अभी भी नहीं है, इसमें बदलाव की जरूरत है शायद, मुझे ऐसा लगता है। जी, बदलाव हम और आप मिलकर ला सकते हैं, लेकिन जी. पहली बात यह है कि हमें समझ बनानी होगी कि हमारे आसपास का वातावरण, हमारे स्कूल का, हमारे समाज का वातावरण कैसे हमें किस तरीके से हमारी उसने सोच को जकड़ रखा है जी. कि हम जेंडर और साइंस का सेशन होते हुए भी हम जब मैथमेटिशियन और साइंटिस्ट को सोचते हैं तो हम उन्हें पुरुष ही पाते हैं। ठीक है, तो अगर कोई आपका सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो I hand it over to you, रुचि। सारी चर्चाएं हुई मैडम। हाँ, बहुत अच्छा सेशन था आपका। धन्यवाद। Thank you so much, Deepika. I think we had a very interactive and very engaging discussion on gender in science in classrooms. अगर आपको कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं, हालांकि हम टाइम ओवरशॉट कर गए हैं। एक पॉइंट बस मैं कहना चाहूंगी, तो अगले सैटरडे हम फिर 3 बजे मिलेंगे और हम इस बात पे डिस्कशन करेंगे कि किस तरह से आपने ये जो पॉइंट्स है जेंडर और क्लास साइंस क्लासरूम या कोई दूसरा क्लासरूम भी है उसमें किस तरह से ये पॉइंट्स हम बच्चों के साथ डिस्कस कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं हम अपने क्लासरूम्स में कि बच्चे भी इस बारे में सोच सकें और लड़कियां भी ये अपने आप को महसूस कर सकें कि वो भी साइंटिस्ट बन सकती हैं और कुछ बड़ा काम कर सकती हैं। ठीक है, तो अगले सैटरडे को हम इसी पर आगे चर्चा लेके जाएंगे। सो दीपिका, लेट मी थैंक यू वंस अगेन फॉर अ वेरी एंगेजिंग सेक्शन एंड आई थिंक द एक्टिविटी इन विच वी कंपेयर्ड द आइडियल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैन वुमेन एंड साइंटिस्ट वॉज वेरी वेरी यूजफुल इन सीइंग व्हाट काइंड ऑफ स्टीरियोटाइप्स वी मे बी हैविंग and the kind of characteristics that overlap with being a scientist more with a man and how we need to accommodate our change our own thinking, change our own mindset to address gender in science classroom and even in other classrooms also. So thanks a lot for this engaging session. I hope people will join next week again to discuss beyond this. I also want to just take this chance to say one more point that although we did discuss only about characteristics of an ideal man, woman, but gender may be hum bahut sare alag shades ho sakte hain aur hum jab gender ke sath associate kar rahe hain ek scientist तो उसमें भी हम बहुत बाइनरी तरीके से सोचते हैं कि या तो वो मेल होगा या वो फीमेल होगा। और भी बहुत तरीके आजकल लोग जेंडर के बारे में सोचते हैं बहुत सारे तरीकों से, और ये हमें मान के चलना चाहिए कि जेंडर कोई भी हो, कोई भी साइंटिस्ट बन सकता है। हमें इस थिंकिंग पे, ये गोल है हमारा, इस गोल पर हमें पहुंचना है, जहां अभी हम इस यहाँ पर है कि हम सिर्फ साइंटिस्ट को आदमी ही सोच पा रहे हैं अपने इमेजिनेशन में, उससे हमें थिंकिंग यहाँ लानी है कि कोई भी हो, चाहे वुमेन हो, मैन हो, या कोई दूसरे जेंडर का भी अगर हो, ट्रांसजेंडर भी हो, तो भी वो साइंटिस्ट बन सके। थैंक यू फॉर ब्रिंगिंग दिस पॉइंट रुचि। या आई मीन ये सेशन काफी मतलब इस तरीके से डिजाइन किया गया था कि कॉन्ट्रास्ट हमें साफ दिख सके, लेकिन ये बात आपने बिल्कुल सही की कि जेंडर कुछ भी हो या जेंडर नहीं भी हो किसी का, तो भी साइंटिस्ट से बनने से उनकी प्रतिभा में या उनके एबिलिटी में कोई फर्क नहीं पड़ता है। और साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस को सभी के लिए इक्वली वेलकमिंग होना चाहिए। बिल्कुल, थैंक यू फॉर रेजिंग दैट पॉइंट। या थैंक्स अ लॉट। ओके।